हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं सोनू शर्मा नित्या इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों देख सकते हैं मेरे पास जो ब्लूटूथ मॉड्यूल पड़ा हुआ है और इस ब्लूटूथ मॉड्यूल में दोस्तों क्या हो रहा है कि इसमें से आवाज़ नहीं आ रहा है। ये चालू करने पे चालू हो जा रहा है बट इसमें से आवाज़ नहीं आ रहा है। ठीक है, तो इसको रिपेयर करेंगे और जानेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है और कैसे सही होगा। तो वीडियो के साथ बने रहिए और मेरे अगर चैनल पे नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन घंटी पे क्लिक कर लीजिए ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। ठीक है, और अभी जो है इसको जो है हम रिपेयर करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो के साथ कंटिन्यू बने रहिए, स्किप नहीं करना है। तो चलिए दोस्तों, आज जो है अभी इसको हम पहले चेक कर लेंगे कि ये ब्लूटूथ आखिर क्या अभी अभी प्रेजेंट टाइम कैसे काम कर रहा है, इसमें क्या कंडीशन बन रहा है। ठीक है, तो मैं आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं ये जो है ये बैटरी है। ठीक है, और इसका जो ब्लूटूथ है इस वाले जो यहाँ पे एक साउंड बॉक्स है दोस्तों, ये एम्पलीफायर है छोटा सा। तो इसमें क्या हो रहा है कि इसका ब्लूटूथ नहीं मिल रहा था तो इसी को लगाना था, बट यहाँ पे इसमें प्रॉब्लम एक आध दिख रहा है अपने को। तो यहाँ पे जैसे कि ये जो मॉड्यूल है इसमें क्या हुआ था दोस्तों, ये खराब कैसे हुआ था, जो इसका बैटरी का कनेक्टर है वो इसका बैटरी का जो कनेक्टर है दोस्तों इसका डायरेक्शन गलत था, मतलब उल्टा साइड में था। तो जब ऐसे लगा इसको लगाया तो ये क्या हुआ, ये प्लस माइनस जो है उल्टा हो गया। ठीक है, तो अभी मैंने चेंज किया है। ठीक है, ताकि इस कनेक्टर को सही से लगा पाए, क्योंकि ऐसे लगाते हैं तो माइनस प्लस गलत हो जाता है। तो देखिए मैं इसमें इसको ऐसे लगाता हूँ, देखिए पावर आ गया है। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ ऑन ऑफ, तो अभी मैं ऑफ कर दिया हूँ, ये ऑन था इधर, देखिए ऑन हो गया, ये ऑफ हो गया। ठीक है, अब इसमें क्या हम करेंगे क्या कि इसकी जो स्पीकर है यहाँ पे देख सकते हैं, ये वाला ये स्पीकर है। ठीक है, तो मैं थोड़ा इस तरीके से इसको कर लेता हूँ इससे। तो इसकी जो ये वाला स्पीकर है, ठीक है, तो ये स्पीकर का यहाँ पे दिया हुआ है, देख सकते हैं ये वाला, ये लिखा है SPX, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे हम इसको कनेक्टर को ऐसे लगाते हैं, इसको इस तरीके से, और इसको मैं चालू करता हूँ। देखिए इसमें हमारा सब कुछ जो है, इसमें भी पावर आ रहा है, स्पीकर में भी देखिए अभी कनेक्ट हुआ। ठीक है, आपको आवाज़ भी आया कनेक्ट होने का। तो यहाँ पे मैं आपको सुना देता हूँ, इसको एक और माइक है तो मैं इसको चालू कर लेता हूँ। ये जो चालू हो चुका है देख सकते हैं, और ये देख सकते हैं ये मोबाइल है, तो मैंने इसमें कनेक्ट करके रखा है क्योंकि टाइम वेस्ट ना हो, इसलिए मैं कनेक्ट करके रखता हूँ। देखिए मैं इसको बंद करूँगा तो देखिए ये इस तरीके से हो रहा है। ठीक है, और इसको चालू करता हूँ, देखिए ये कनेक्ट हो गया। ठीक है, तो मैंने कनेक्ट करके रखा है और इसको चालू करते हैं। देखिए इसमें से किसी कड़कड़ की आवाज़ आएगी और क्लियर साउंड नहीं आएगा। देखिए इसमें इसी तरीके का आवाज़ आ रहा है, और ये दोस्तों अभी चल रहा है बट इसमें से क्लियर जो है साउंड नहीं आ रहा है। और जो इसकी आईसी है मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये जो आईसी है ना यहाँ पे, एक आईसी है यहाँ पे, ये बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है। देखिए क्लियर साउंड नहीं आ रहा है बट ये आईसी बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि इसको ये यहाँ प्रॉब्लम क्या हो रहा है। तो चलिए अभी जो है मैं इसको बंद कर लेता हूँ। देखिए मैं अभी बंद कर लिया इसको, और इस मोबाइल को साइड में कर लेते हैं। ठीक है, और ये ब्लूटूथ को बंद कर देता हूँ मैं। तो इसमें अभी दोस्तों हम इससे कनेक्टर को बाहर कर लेंगे और ये सबको उठा के साइड में कर लेते हैं। और ये हमारा बचा ब्लूटूथ, तो ब्लूटूथ को हम ले लेंगे। और यहाँ पे दोस्तों इसकी जो आईसी है ये वाली, इसमें दोस्तों हम पिन आउट में इसके जो इनपुट है या जो यहाँ पे इनपुट सप्लाई दे रहा है इस आईसी को, दोस्तों इस आईसी का जो नंबर है यहाँ पे 8002D है। ठीक है, मैं आपको दिखाने का कोशिश करता हूँ। चलिए, तो मेरे पास ये देख सकते हैं, ये सेम टू सेम न्यू आईसी मेरे पास पड़ी हुई है। ठीक है, ये सेम टू सेम न्यू आईसी है इसी का। तो मैं इसका नंबर भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि बहुत माइक्रो जो है माइक्रो आईसी है तो इसलिए आपको दिखेगा नहीं। तो इसकी नंबर है जो दोस्तों 8002D इसका नंबर है। ठीक है, तो मैं आपको कोशिश करता हूँ दिखाने का। चलिए, 8002D इसका नंबर है। ठीक है, और ये टोटल 8 लाख की होती है। यहाँ पे एक छोटा सा डॉट रहता है जहाँ पे
जहां से स्टार्टिंग होता है पिन की नंबर है वहां पे एक डॉट रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों छोटा सा एक डॉट है, यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, नजर आ रहा है आपको। तो वहां से 1 2 3 4, 4 पिन इधर हो गया और 4 पिन इधर हो गया। तो दोस्तों जो इधर का पिन है वो स्पीकर आउटपुट का है, मतलब स्पीकर के लिए आउटपुट देता है वॉइस को, ठीक है। ये स्पीकर में जाएगा। तो इसमें दोस्तों टोटल होता है अपना, इसमें हम 2 स्पीकर को बजा सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आईसी का जो है दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं, दोस्तों यहाँ पे जो 2 साइड वाली पिन है, यहाँ पे दोस्तों दो, एक सिंगल स्पीकर आपको चलाना है तो ये दोनों पिन पे आपको कनेक्शन करना होगा। और 2 चलाना है तो आपको ये 2 और इधर के 2 पिन पे आप जो है 2 स्पीकर के लिए आउटपुट निकाल सकते हैं, ठीक है। और बचा हमारा इस साइड का दोस्तों, तो ये वाला पिन आपको जो नजर आ रहा है, ये वाला जो सबसे पहले वाला पिन है, जो ये हमारा बैटरी पॉजिटिव के लिए होता है, ठीक है। ये जो स्टार्टिंग 1 नंबर पिन है बैटरी पॉजिटिव के लिए होता है। और उसके बाद जो दूसरी वाली पिन है, यहाँ पे जो दूसरी वाली पिन आपको दिख रही है, ये वाली, ठीक है। ये दूसरी वाली पिन में दोस्तों हम इनपुट की सप्लाई देते हैं, ठीक है। जो वॉइस इनपुट होती है हमारी, जो ऑक्स केबल जिसको बोलते हैं, उसकी यहाँ पे इनपुट होती है, ठीक है। और इसके बाद जो बचते हैं 2, जो 2 के बाद 3 और 4, जो 3 और 4 जो है वहां पे हमारा ये जो ऑक्स की जो ग्राउंड होती है वो यहाँ पे कनेक्शन होती है, ठीक है। और यही जो ग्राउंड है यहाँ पे, ये ग्राउंड जो है इसमें चला आता है, जो स्पीकर की जो आउटपुट है ये वाली लाइन इस पे चली आती है, ठीक है। तो इसी तरीके से इस पे कनेक्शन होता है और ये दोनों के बीच में एक रेजिस्टेंस लगा रहता है। तो कुछ इसी तरीके से ये जो है काम करती है, ठीक है। तो जब यहाँ पे हमारा इस पे और इन दोनों पॉइंट पे हमारा जो है आउट इनपुट वोल्टेज चल देंगे इस आईसी को चालू करने के लिए, ठीक है। तो जब हम इनपुट वोल्टेज देंगे आईसी को चालू करने के लिए, ठीक है, तो अभी हम क्या करेंगे कि जो ये दोनों पॉइंट है, ठीक है, और ये जो बीच वाले 2 पॉइंट है, ठीक है। तो दोस्तों हम दोनों पॉइंट पे हम एक हेडफोन ले लेंगे, हेडफोन के जो स्पीकर होते हैं, और देखेंगे कि हमारी जो आउटपुट आ रही है इस आईसी के लिए, जो एम्पलीफायर करके आगे भेजता है, तो ये आउटपुट जो है उधर से आ रहा है कि नहीं आ रहा है। हो सकता है दोस्तों उधर से आउटपुट नहीं आ रहा होगा, इसको इस आईसी को बराबर वॉइस नहीं मिल रहा होगी, तो इसलिए आउटपुट ये नहीं निकल रहा है। क्योंकि दोस्तों इस वाले आईसी को जब इनपुट नहीं मिलेगा तो आउटपुट नहीं निकाल सकता है। चलिए मैं इस पे कनेक्शन कर लेता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है मैंने इसके बैटरी को लेके यहाँ पे मैंने चालू कर दिया है, और 2 बार मैंने कनेक्शन कर दिया है जैसे कि मैंने आपको बताया था, ठीक है। और इसके आउटपुट में जो है अभी साउंड क्लियर आ रहा है, ठीक है। तो मैं मोबाइल को यहाँ पे देखिए कनेक्ट करके रखा था तो चालू कर लिया हूँ, देखिए, और इसमें से आवाज आ रहा है, आपको सुनाई देगा। ये बंद हो गया, इसको साइड कर लिया मैं, और ब्लूटूथ को हम बंद कर लेंगे और इसको साइड कर लेते हैं। तो बैटरी की कनेक्टर हम निकाल देंगे बाहर और इसको रखेंगे साइड में। अब दोस्तों इसमें हम करेंगे क्या कि इसकी जो वायरें हैं उसको मैं बाहर निकाल लेता हूं। तो चलिए मैं इसको बाहर निकाल लिया हूं, और इसकी जो ए वाली आईसी है जिसका नंबर मैं अभी बताया था आपको, उस आईसी को बाहर निकालेंगे हम, ठीक है। क्योंकि दूसरी नई आईसी इसमें लगा के देखेंगे कि जो हमारी ब्लूटूथ मॉड्यूल है इस आईसी के प्रॉब्लम के वजह से ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। क्योंकि जब इसके वजह से ये प्रॉब्लम होगा तो हम यहाँ पे जब दूसरी आईसी लगाएंगे तो हमारी जो आईसी है वो सही तरीके से, मतलब जो ब्लूटूथ मॉड्यूल है वो सही तरीके से काम करने लगेगा, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं। तो उसके लिए पहले हमको क्या करना होगा, तो अभी जो है इसमें हम लगा देंगे पेस्ट, ठीक है, इस तरीके से, इस तरीके से पेस्ट लगा देंगे। और उस पर हम थोड़ा सा हॉट एयर गन से, देखिए, हम इसको यहाँ पे हम इसी के थ्रू यहाँ पे निकालेंगे, हॉट एयर गन से निकालेंगे। तो थोड़ा मैं इसको टाइट कर लेता हूँ, लूज हो गया है शायद। और अभी हम इसको आईसी को बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है। तो देखिए ये आईसी हमारी बाहर आ चुकी है, ठीक है। अब हम लेंगे इसमें दूसरी आईसी जिसका नंबर मैं अभी आपको बताया था, सेम नंबर की आईसी है, ठीक है। तो हम जैसे लगा था वहां पे हमको उसी तरीके से ऐसे लगा देना है, ठीक है। पॉइंट को देख लेंगे, पॉइंट कहाँ पे था, इस तरीके से हम देख के यहाँ पे इस आईसी को इंस्टॉल कर देते हैं। तो चलिए हमारी आईसी जो है वो लग चुकी है, ठीक है। तो आइए दोस्तों अभी जो है हमारा ठंडा हो गया है पीसीबी,
इसको मैं खोल लेता हूँ, इसको साइड में रख लेंगे। ब्लूटूथ को हम चालू करके देखेंगे कि हमारा ब्लूटूथ चल रहा है कि नहीं चल रहा, क्योंकि आईसी चेंज किया है तो चलना चाहिए। तो ये जो है इसका बैटरी है और इसका स्पीकर भी ले लेते हैं। तो ये है, और इसका जो यहाँ पे बैटरी है, बैटरी को मैं देख के लगा लूंगा, नहीं तो फिर से जो है आईसी हमारी खराब हो सकती है। ठीक है, उससे पहले देख लें कि हमारा स्विच बंद होना चाहिए। तो ये प्लस इस साइड में है तो रेड हमारा उस साइड में होना चाहिए, क्योंकि रेड हमारा पॉजिटिव है। ठीक है, तो अभी स्पीकर का हम कैसे भी करके लगा देते हैं। बस ये हमारा लग चुका है और इसको करेंगे चालू। तो दोस्तों देख सकते हैं बहुत ही अच्छा साउंड आ रहा है, और देख सकते हैं इसको माइक लगाने की जरूरत नहीं, क्योंकि ऐसे ही आपको सुनाई दे रहा होगा, फिर भी मैं आपको चालू कर लेता हूँ। ठीक है, तो देखिए हमारा ये ब्लूटूथ में कनेक्ट हो गया है। चालू करते हैं। दोस्तों होता क्या है कि कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो आदमी ब्लूटूथ निकाल के फेंक देता है, क्योंकि सोचता है कि बनेगा नहीं। तो ऐसा नहीं होता है, कुछ चीज़ें जो है इसकी मिल जाती हैं जो पार्ट, तो उसको देख के आप चेंज कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को जरूर से लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। और दोस्तों मेरे अगर चैनल पे नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी पे क्लिक कर लीजिए, ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे टॉपिक पे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।